पास बुश का न्यू बुश 43। इसकी डिस्प्ले में प्रॉब्लम था, टी-कॉन मैंने चेंज किया, टी-कॉन से भी प्रॉब्लम नहीं निकला था, फिर भी टी-कॉन से भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम था इसमें। फिर मैंने इसकी यहाँ से पैरिंग रेजिस्टेंस ख़राब थी इसकी 2, तो बारीक बारीक रेजिस्टेंस दिख रही है, ये ख़राब थी इसकी, ये भी चेंज करी है। और ये टी-कॉन भी चेंज किया है, ये बुश कंपनी का है। अब ये फाइनल ओके हो गया है। लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट कीजिएगा। किसी भाई को एलईडी एलसीडी स्मार्ट टीवी कराना हो तो कॉल कीजिएगा। अब ये फाइनल ओके है, डिस्प्ले पूरा ओके। थैंक यू, धन्यवाद।